भाई आज हम J218 को चार्जिंग बनाएंगे आसान तरीके से J210F में। पहले तो सेट खोल लीजिए, उसके बाद एक कनेक्टर है, कनेक्टर पे पेस्ट लगा लीजिए। आप अपने हाथों पर टेम्परेचर चेक कर लीजिए कि एसएमडी हीट हुई है कि नहीं, क्योंकि बोर्ड पे अगर ज़्यादा हीट हो जाएगा तो माइक आपकी ख़राब हो जाती है। हीट और एयर बराबर रहना चाहिए। उसके बाद ये माइक, आपका ये माइक की तरफ नहीं हीट करना, इधर कनेक्टर अपोजिट, थोड़ा थोड़ा इधर। तब तक हीट कीजिएगा जब तक ये आप देखेंगे आराम से न एयर ज़्यादा होनी चाहिए ना कम। एयर ज़्यादा होने से आसपास कंपोनेंट उड़ जाएंगे और कम रहेंगे तो फिर गर्मी नहीं होगा बराबर। देखिए आराम से ये निकल आया। उसके बाद अब एक बार क्लीन कर लीजिए। ये आता है डिसोल्डर वायर, गुडविक का सबसे अच्छा होता है। इसको डिसोल्डिंग कर दीजिए, जितने रंग आएंगे आपके कनेक्टर इसमें वो प्रॉपर आपका ये प्रॉपर साफ कर देगा। एकदम अच्छे से। उसके बाद आप कनेक्टर ले लीजिए नया, इसे पीछे से अच्छे से सोल्डिंग कर लीजिए। उसके बाद आप ये आराम से इसी पर रख कर, कुछ नहीं करना, अब सिंपल से बस रिसोल्डिंग कर देना है एक बार सब तरफ। सिंपल तरीके से आपने इसे अच्छे से हर तरफ से रिसोल्ड कर दिया। अगर आप पहले से कहीं हम कनेक्टर रिसोल्ड किए रहेंगे, एक बार में आपसे ये लग जाएगा। अब इसे हम चेक करते हैं डन हुआ कि नहीं। डन।